आज ही आज मौका तुड़ा लो सोका, मैं दिया अपनी बुढ़िया को धोखा। अरे भैया करनी पड़े बात, न बच्चे धोरे ना आते फिर बुढ़िया कहे तुम ना कमाते। वो तो बुढ़िया को रखूं राजी तो रोटी मिले ताजी, जरा सी हो जाए नाराजी तो खानी पड़े बासी। ना करे बातें तो बच्चे धोरे ना आते फिर बुढ़िया कहे तुम ना कमाते। ले भैया ओम फो धर्राइटे काट रही है, ले भैया ओम फो धर्राइटे काट रही है। ठंड बहुत है। सुना आपने संभल हयात नगर थाना के सराय तरीन मोहल्ला कोटलटक के निवासी ओम्फो चाचा धर्राटे काट रही है। सोशल मीडिया के माध्यम से मशहूर हुए अबीबुल रहमान ओम्फो चाचा ने अपना डायलॉग के साथ वीएन न्यूज चैनल को अपना डायलॉग देते हुए कहा कि इज्जत देना ऊपर वाले के हाथ में है। वो फोम चाचा धर्राटे काट रही है, इतने प्रसिद्ध हो गए कि खुद को भी नहीं पता वो फो चाचा धर्राटे काट रही है। आप बीती सुनाते हुए कहते हैं कि मैं बहुत गरीब था और सोशल मीडिया की मदद से मेरा घर बन गया, अभी भी लेंटर बाकी है। ओम्फो चाचा धर्राटे काटने वालों को अभी भी जो है मदद की ज़रूरत है। उन्होंने क्या कुछ कहा, एक बार आपको फिर उनके डायलॉग सुनाते हैं। को दिक्कत पापा को देख, आज ही आज मौका तुड़ा लो सोका, मैं दिया अपनी बुढ़िया को धोखा। अरे भैया करनी पड़े बात, न बच्चे धोरे ना आते फिर बुढ़िया कहे तुम ना कमाते। वो तो बुढ़िया को रखूं राजी तो रोटी मिले ताजी, जरा सी हो जाए नाराजी तो खानी पड़े बासी। ना करे बातें तो बच्चे धोरे ना आते फिर बुढ़िया कहे तुम ना कमाते। ले भैया ओम फो धर्राइटे काट रही है, ले भैया ओम फो धर्राइटे काट रही है। ठंड बहुत है।